हेलो टेक्निकल बादशाह चैनल में आपका स्वागत है। आज इस वीडियो में हम आपसे बात करेंगे एक ऐसे ऐप के बारे में जो सिर्फ और सिर्फ औरतों के लिए फ़ायदेमंद है। ज़्यादा से ज़्यादा जेंट्स अगर देख रहे हैं तो उनके लिए थोड़ा फ़ायदेमंद है अगर वो इस चीज़ में इंटरेस्ट रखते हैं तो चलिए बिना वेस्ट टाइम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो हम आपसे रिक्वेस्ट करेंगे, अगर आप हमारे चैनल पर न्यू विजिटर हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके टेक्निकल बादशाह चैनल के फैमिली मेंबर बनिए। तो चलिए डैशबोर्ड पे चलते हैं। सबसे पहले तो आप किचन स्टोरीज गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लीजिए। मैं डाउनलोड कर चुका हूँ इसलिए ओपन करूँगा। जैसे ही आप इसे डाउनलोड करोगे उसके बाद ओपन करना है। ओपन करने के बाद यहाँ पर दो ऑप्शन आएगा, आई एम न्यू, आई एम ओल्डेस्ट। आप न्यू पे क्लिक कीजिए। मैं पहले ही क्लिक कर चुका हूँ। पहले मेनू कार्ड में चलते हैं। जैसे हाउ टू कैसे बनाना है आप वीडियो देख सकते हो। कैटेगरीज में यहाँ देख सकते हो 20 मिनट डिश, अल्कोहल फ्री, अल्कोहलिक ड्रिंक, एशियन। यहाँ आप देख सकते हो बहुत सारी फूड्स है, केक हो गया और जो भी है आप देख सकते हो। यहाँ लगभग 100 से ज़्यादा नाम है। आप यहाँ प्रोफाइल भी बना सकते हो, शॉपिंग लिस्ट भी आप यहाँ से ऐड कर सकते हो। तो बाद होम पे चल पहले तो यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ बनाने का तरीका दिया हुआ है। या तो फिर आपको अगर इंग्लिश नहीं आती है तो आप वीडियो देख कर भी बना सकते हो। यहाँ देखिए, जैसे भी फॉर एग्ज़ाम्पल ले लीजिए बेसिक, ये इस पर क्लिक करता हूँ मैं। ये थोड़ा लोड लेगा। आप देख सकते हो कैसे बनाना है इसे। और फिर आप इधर से नेक्स्ट वीडियो को भी क्लिक कर सकते हो। और फिर यहाँ पर मैं स्टार्ट में आपको बताया था कैटेगरीज़ में, जैसे आप यहाँ देख सकते हो आपको 100 से ज़्यादा कैटेगरीज़ मिल जाएगी इसके अंदर। जैसे मान लीजिए मदर डे, यहाँ पर देख सकते हो आप। वाह भाई, ये देखिए एक बढ़िया सी रिसिप्ट है। रिसिप्ट के नाम तो मैं ज़्यादा जानता नहीं हूँ, लेडीज़ ज़्यादा जानती हैं। कैसे बनाना है वो भी देख लें। आप कम समय में बहुत अच्छी तरीके से और बहुत अच्छी रिसिप्ट बना सकते हो। आप यहाँ देख सकते हो। ओके, आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो अगर पसंद आई हो तो लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके टेक्निकल बादशाह चैनल के फैमिली मेम्बर बनिए। और हाँ, कमेंट में ज़रूर लिखिए। ओके, जय हिंद।